champua थाना अंतर्गत कोदगाड़िया निकट रे चोरा देशी बंदूक कारोबार रे संपृक्त 2 जन को गिरफ्त करिछि चंपा पुलिस। आज कौनसी सूत्ररु सूचना पाई चंपा पुलिस कोदगाड़िया निकट रे पेट्रोलिंग करुथबा बेले एक बाइक रे जाउथबा 2 जन को अटक रखी तदंत करिबा परे पुलिस एमानकर छानु 2टी देशी बंदूक 10टी जीवंत गुली पाइथिले। एसहित एमाने व्यवहार करुथबा एक हीरो मीटर साइकेल 2टी मोबाइल फोन पुलिस जबत करिछि। गिरफ 2 जन झारखंड गिरिडीह जिला कुंदलवाद खलिद अंसारी और जगन्नाथपुर थाना बरला ग्रामर कमलाकांत महंत बोली जना पड़िछि। तदंत परे एमाने चोरा बंदूक कारोबार सह सुजोग मिलिले डकायती करुथबा पुलिस जानिबाकु पाइछि। एमानकु पुलिस केस नंबर 13 रे एक मामला रुजु करी एमानकु कोर्ट चालान करिछि। विजय कुमार मल्लिक एसटीपो चंपुआ। आज आमर चंपुआ थाना स्टाफ से डे पेट्रोलिंग करता समय रे आमर कोदगाड़िया छक पाखे से इनफर्मेशन पाले जे 2 जन कल्पिट्स तांका पाखे इलिगल आर्म्स अच्छी और से गोटे स्प्लेंडर मोटरसाइकिल रे आसुंती बासुदेव रोड आसुंती ये इनफर्मेशन पाई आमर पेट्रोलिंग अफसर बरदा सब इन्स्पेक्टर बरदा प्रसन्न साहू और स्टाफ सह से गाड़ीटा को कोदगड़िया छक पाखे चेज करके धरले। धरला 2 जन पर्सनाल सर्च कलापर पाखु 2टा 7mm कंट्रीमेड पिस्तल 5 राउंड गुली लोड था 2 दिलार 5 राउंड गुली लोड था आम जबत कलु। गोटे 2 जन 2टा मोबाइल फोन गोटे से स्प्लेंडर मोटरसाइकिल आम जबत कलु। ये संबंध में आम चंपा थाना गोटे केस नंबर 13 अंडर 25(1)(1) ए आर्म्स एक्ट केस करी आशा मान को गिरफ्त करछु एवं से पाखे थिबा इलिगल आर्म्स एवं आमुनेशन जबत करछु एवं आज कोर्ट चालान करू। लोक माने सर कोठीकार लोक माने एमाने 2 जन कहले झारखंड लोक एमडी खलिद अंसारी ये हला आमर गिरिडी झारखंड आउ जन हला कमलाकांत महंत ये से जगन्नाथपुर थाना एरिया झारखंड लोक। जोड़ारू रमेश चंद्र महापात्र रिपोर्ट संघर्ष टीवी।